चतुर पक्षी की कहानी। एक समय की बात है, एक पक्षी अपने परिवार के साथ घने जंगल में रहता था। वो पक्षी बहुत चतुर और दयालु था और हमेशा दूसरों से नम्रता से बात करता था। सभी पशु पक्षी मिलजुल कर प्रेम और प्रसन्नता से रहते थे। एक दिन अचानक जंगल में आग लग गई। जानवर अपनी जान बचाने के लिए इधर उधर भाग रहे थे क्योंकि आग तेज से जंगल में फैल रही थी। सभी जानवर ने जीवित रहने और स्थिति से लड़ने के तरीके खोजने के लिए पास के झील पर इकट्ठा होने का फैसला किया। हर कोई अलग अलग सुझाव लेकर आया, लेकिन दुर्भाग्य से सभी असहाय महसूस कर रहे थे। नन्ही चिड़िया भी सोच रही थी कि लेकिन उसके दिमाग में कुछ भी नहीं आया, इसलिए वह बहुत दुखी थी। अचानक वह उड़ी और अपनी चोंच में थोड़ा पानी भर लिया और आंख पर पानी छिड़कने के लिए जंगल में चली गई। वह बार बार वही कीड़ा करती रही। एक हाथी ने छोटी चिड़िया को देख और पूछा, तुम क्या कर रहे हो? क्या आपके घोंसले के अंदर कुछ बचा है? चिड़िया बोली, नहीं नहीं, मेरे घोंसले के अंदर तो कुछ भी नहीं है, लेकिन मुझे उस जंगल से डर लग रहा है जहाँ हम सब इतने लंबे समय तक रहे। जंगल हमारा घर है जहाँ हमारे परिवार और दोस्त हैं। मैं इस जंगल को इस हालत में नहीं छोड़ सकता, इसलिए आग बुझाने की कोशिश कर रहा हूँ। हाथी आश्चर्यचकित हो गया और बोला, इतने थोड़े से पानी से आग नहीं बुझेगी। पक्षी ने कहा, मुझे पता है कि यह काम नहीं करेगा, लेकिन मैं कोशिश करना बंद नहीं कर सकता। छोटी सी चिड़िया की कोशिशों को देखकर हाथी ने चिड़िया के साथ एकजुटता दिखाई। वही कवायदा शुरू कर दी। हाथी ने अपने सूंड में पानी भरकर आंख पर छिड़का। उन दोनों ने जंगल के अन्य पक्षियों और जानवरों को प्रोत्साहित किया और सभी भी ऐसा ही करने लगे। नतीजा यह हुआ कि आग कम होने लगी। सभी जानवर यह देखकर खुश हुए कि उनका प्रयास एकजुटता काम कर रही है। आखिरकार आग बुझ गई। सभी जानवर और पक्षी खुश हो गए और अपनी सफलता सभी जानवरों ने पक्षी की ओर देखा और कहा, धन्यवाद छोटे पक्षी, यदि आपने हमें प्रेरित नहीं किया होता तो हम पूरा जंगल खो सकते थे। अंत में वे सभी जंगल में खुशी से रहने लगे और उन्होंने अपना घर बचा लिया।